أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو موفن ایک بار پھر آپ لوگوں کے ساتھ ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز یوٹیوب چینل کے ساتھ حاضر ہے دوستو میری جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں وہ صرف آپ کو آئیڈیا دینے کے لیے ہوتی ہیں کہ آپ نے اس اسائنمنٹ کو کیسے سالو کرنا ہے تو آپ ان کو ایز این آئیڈیا ہی کنسیڈر کیا کریں دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ میری ہر ویڈیو سے سیکھ سکیں دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ CS504 سافٹ ویئر انجینئرنگ کی جو ہماری اسائنمنٹ نمبر 3 آئی ہوئی ہے اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم لوگ سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ اس اسائنمنٹ کی ریکوائرمنٹ کیا ہے اس میں ہمیں ایک الٹیمیٹ ایس ایم ایس بلاکر سسٹم کے حوالے سے بتایا گیا ہے سافٹ ٹیک از اے سافٹ ویئر کمپنی وچ از اسپیشلائز ان ڈیولپنگ کراس پلیٹ فارم موبائل اپلیکیشن دیٹ کین رن آن ڈفرنٹ آپریٹنگ سسٹم لائک ونڈوز ایپل اینڈرائڈ ایٹسٹرا ریسنٹلی دا کمپنی از اکوائرڈ ا پروجیکٹ کالڈ الٹیمیٹ ایس ایم ایس بلاکر دی ایف آر ایف سافٹ ویئر ریکوائرمنٹ اسپیسیفیکیشن ڈاکیومنٹ آف دا پروجیکٹ ہیو آلریڈی بین developed by the project team. The main functionality requirement mentioned in the SRF document are as follow. Application allow the user to select the phone number from the message inbox from move into the block list. After adding the number into the block list, the system will not able to receive any message from that number. The system should inform the user that added number have been blocked. User can add a list of phone numbers into the block list. The system should respond back to the user that list of phone number has been added into the block list. User can also delete a phone number from the block list. After deleting the number from the block list, the system will able to receive a message from it. Question kya hai ji? Question ye hai, read the above mentioned case of the SMS blocker system specification and draw the sequence diagram for each functional requirement. In this question we have only draw the sequence diagram. Humne sequence diagram banani hai. Ye jo teen hume batayi gayi hai SRF ki specification ke hawale se terms, unke hawale se humne sequence diagram banana. Second جو کوشچن ہے ہمارے پاس وہ ہمارے پاس ہے بس ٹکٹ ریزرویشن سسٹم کا ایک ہمیں سینیریو دیا گیا ہے سپوز یو آر ورکنگ اے سافٹ ویئر ڈیولپر ان اے کمپنی دا کمپنی ویل فائنڈ یو دا ٹاسک فار امپروونگ دی پرفارمنس آف ایگزسٹنگ سسٹم بس ٹکٹ ریزرویشن سسٹم بس ٹکٹ ریزرویشن سسٹم ہیڈ بین امپلیمنٹڈ ان 3 ٹیئر آرکیٹیکچر ماڈل انکلوڈنگ پریزنٹیشن بزنس لاجک اینڈ ڈیٹا اسٹوریج لیئر دا پرفارمنس آف لیئر از ویری slow because of DB database objective needed to establish a connection with the database in carrying out each crude operation. A performance issue could not be resolved by restricting the system to create the single DB object indent multiply the data object. Question hai, which type of design pattern would you appropriate the use in the above mentioned scenario? Also write the reason for it. Humne ye batana hai ke which system we have been using for that system aur second humne ye batana hai ke why we want to choose this system, why we want to choose the design pattern, hum ye design pattern kyun choose kar rahe hain. دوستو یہ ہمیں دو کیس دیے گئے ہیں اور ساتھ دو کوشچن دیے گئے ہیں ناؤ وی ہیو سین دا سلیوشن آف دیز ٹو کوشچنس ہم ان کے سلیوشن کو دیکھتے ہیں اس میں دیکھیں سب سے پہلے میں نے سیکونس ڈائیگرام لکھا ہے سیکونس ڈائیگرام بنانے کے لیے ہم لوگ کیا کرتے ہیں سب سے پہلے میں نے ایک ایکٹر لیا جو اس سسٹم کا یوزر ہے جو اس سسٹم کے ساتھ کمیونیکیٹ کر رہا ہے وہ ہمارے پاس ایکٹر آ گیا اس کے بعد ہم نے اس کا نام جو ہے ایک آبجیکٹ لیا یوزر وہ ایکٹر کا نام سمجھ لیں ایک یوزر جو ہے وہ آ گیا اس کے بعد ایک آبجیکٹ اپلیکیشن ہے مطلب یوزر جو ہے اپلیکیشن کے ساتھ انٹریکٹ کرے گا اور اپلیکیشن جو ہے آگے ایس ایم ایس بلاکر کے ساتھ انٹریکٹ کرے گی اور ایس ایم ایس بلاکر جو ہے وہ ہمارے ڈیٹا بیس ڈی بی کے ساتھ انٹریکٹ کرے گا تو یہ ہمارے پاس چار آبجیکٹ ہو گئے جی یوزر اپلیکیشن اینڈ ایس ایم ایس
इनके साथ मैंने ये लाइफलाइन चारों के साथ ड्रा कर दी है, ये मतलब इस सिस्टम की लाइफलाइन भी हम कह सकते हैं। इसके साथ ही मैंने एक और बाउंड्री लगाई और साथ मैंने लिख दिया जी साइन इन टू एप्लीकेशन। यूज़र जो है वो कोई भी मतलब काम करने से पहले फर्स्ट ऑफ ऑल ही मस्ट बी साइन इन टू दैट एप्लीकेशन इफ़ यू वांट टू परफॉर्म एनी ऑपरेशन लाइक डिलीशन ऑफ एनी नंबर या एडिशन ऑफ एनी नंबर इन टू द ब्लॉक लिस्ट आर एनी अदर लिस्ट, वो सबसे पहले साइन इन करेगा। आगे फिर क्या करेगा, यूज़र एप्लीकेशन को मैसेज सेंड करेगा, एप्लीकेशन से जो है आगे नंबर जाएगा सेलेक्ट नंबर टू ब्लॉक, SMS जो हमारा ब्लॉकर सिस्टम है उसको एक मैसेज चला गया, यूज़र ने वहाँ से एक नंबर सेलेक्ट करना है ब्लॉक करने के लिए, और SMS ब्लॉकर से जो है हमारे DB को एक नंबर मैसेज चला गया जी नंबर ब्लॉक्ड का। हमने पहले नंबर सेलेक्ट किया और फिर नंबर ब्लॉक का DB को मैसेज चला गया कि ये नंबर ब्लॉक कर दें। अब DB से एक मैसेज हमें वापस जो है वो रिसीव होगा यूज़र को, और नंबर ब्लॉक्ड का एक मैसेज रिसीव हो गया कि वो नंबर जो है ब्लॉक हो गया। ये तो है हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका पार्ट ए हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब मैंने एक ही डायग्राम बनाई है, आप चाहें तो इनको तीन डिफरेंट डायग्राम्स के ऊपर भी बना सकते हैं। अब दूसरी डायग्राम भी मैंने साथ बना दी है, मतलब जो बी यूज है उसकी भी इसी के अंदर ऐड कर दिया है। वो कैसे थी, सबसे पहले उसने सेलेक्ट नंबर किया ब्लॉक लिस्ट के लिए, मतलब वो जो उसने नंबर लिस्ट जो है फ़ोन नंबर्स की उसने ब्लॉक लिस्ट के लिए नंबर सेलेक्ट किए कि कौन से नंबर जो हैं वो ब्लॉक लिस्ट में लगाने हैं। और फिर आगे जो है यूज़र ने जो SMS ब्लॉकर है उसने वो मैसेज जो है डेटाबेस को भेज दिया कि एडेड इन टू द ब्लॉक लिस्ट, जो नंबर उसने सेलेक्ट किए हैं वो सारे ब्लॉक लिस्ट के अंदर ऐड कर दिए जाए। पहले एक नंबर ब्लॉक हो रहा था, अब यहाँ पे लिस्ट बन रही है फ़ोन नंबर्स की जो ब्लॉक की जाएगी। अब वापस जो है एक मैसेज रिसीव हुआ यूज़र को, नंबर्स एडेड इनटू द ब्लॉक लिस्ट, जितने भी उसने नंबर सेलेक्ट किए तो वो सारे के सारे ब्लॉक लिस्ट के अंदर ऐड हो गए। अब यहाँ तक जो है हमारा जो दूसरा जुज है बी जुज क्वेश्चन वन का वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद जो तीसरा जुज है उसको भी मैंने साथ इसी में ही ऐड कर दिया है, उसमें भी हमने सबसे पहले सेलेक्ट नंबर टू डिलीट, जिस नंबर को हम डिलीट करना चाह रहे हैं वो नंबर सेलेक्ट करेंगे फ्रॉम द ब्लॉक लिस्ट से, तो वो आगे डेटाबेस को मैसेज चला जाएगा नंबर डिलीटेड का कि वो डेटाबेस डिलीट हो जाए ब्लॉक लिस्ट से, तो डेटाबेस जो है वो वापस एक यूज़र को मैसेज करेगी कि नंबर हैव बीन डिलीटेड फ्रॉम द ब्लॉक लिस्ट, के नंबर जो है आपका ब्लॉक लिस्ट से वो डिलीट हो चुका है। तो इस तरीके से हमारी ये सीक्वेंस डायग्राम बन जाएगी। इसमें मैंने पहले जो है एक एक्टर ले लिया है, उसके बाद चार ऑब्जेक्ट यूज़र एप्लीकेशन SMS और डेटाबेस ले लिया है, फिर आगे उनकी लाइफलाइंस हैं और ये सीक्वेंस चल रहा है, और ये हमें यही बताता है कि जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करें कैसे करेंगे और उनका आपस में सीक्वेंस क्या होगा। इसमें सबसे पहले जो है मैंने ए जूज को सॉल्व किया, उसमें हमने साइन इन हो गए एप्लीकेशन में, हमने एक नंबर सेलेक्ट किया जिसको हमने ब्लॉक करना है, और DB ने जो है वापस रिटर्न एक मैसेज यूज़र को दिया है कि नंबर आपका ब्लॉक हो चुका है। उसके बाद जो है उसको कोई मैसेज नहीं रिसीव होंगे। उसके बाद सेकेंड बी जूज में हम एक फ़ोन नंबर की लिस्ट बनाते हैं जिनको हमने ब्लॉक करना है, वो हमने DB को मैसेज भेजा और DB ने वापस यूज़र को रिटर्न किया कि वो लिस्ट जो है वो ब्लॉक हो चुकी है। उसके बाद तीसरा फीजूफ के लिए हमने एक नंबर सेलेक्ट किया जो हमने ब्लॉक लिस्ट से डिलीट करना था और DB को मैसेज किया, DB से वापस जो है यूजर को मैसेज आ गया कि नंबर हैव बीन डिलीटेड फ्रॉम द ब्लॉक लिस्ट, कि वो डाला जो नंबर है वो हमारा ब्लॉक लिस्ट से डिलीट हो चुका है। तो इस तरीके से ये हमारी फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो जाएगा और हमारी सीक्वेंस डायग्राम बन जाएगी। नाउ वी हैव टू फाइंड द सॉल्यूशन ऑफ द क्वेश्चन नंबर टू। हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं, और उसमें उसने पूछा था कि विच डिज़ाइन पैटर्न वी हैव बीन सेलेक्ट फॉर द बस रिजर्वेशन टिकट सिस्टम, उस सिस्टम के लिए हम कौन सा जो है डिज़ाइन पैटर्न सेलेक्ट करेंगे। मैंने जो है यहाँ पे एक काफ़ी सारे मतलब एक क्रिएशन डिज़ाइन पैटर्न है, एक आपका और बिहेवियरल डिज़ाइन पैटर्न है, और एक स्ट्रक्चर डिज़ाइन पैटर्न है, तो मैंने जो है यहाँ पे स्ट्रक्चर डिज़ाइन पैटर्न सेलेक्ट किया है फॉर द बस रिजर्वेशन टिकट सिस्टम के लिए। अब उसको हमने सेलेक्ट तो कर लिया, अब हमने ये भी बताना था कि हमने उस सिस्टम को क्यों सेलेक्ट किया, उसकी वजह क्या है। तो यहाँ पे मैंने तीन लिखी हैं, आप यहाँ पे जो है अपनी मर्ज़ी से और भी ऐड कर सकते हैं जो आपको समझ आए, और उसके बाद जो है आप डिज़ाइन पैटर्न भी चेंज कर सकते हो
अगर आपको कोई और समझ आ रहा है तो यहाँ पे जो मैंने रीजन लिखे हैं वो ये लिखे हैं, इट प्रोवाइड द स्ट्रक्चर ऑफ द सिस्टम, हमें इससे सिस्टम का जो स्ट्रक्चर है वो पता चलेगा। इसके बाद जो सेकंड नंबर पे मैंने लिखा है, इट प्रोवाइड एग्रीगेशन क्लासेस ऑफ द सिस्टम, मतलब एग्रीगेशन जो है वो एक काइम करता है क्लासेस के दरमियान उस सिस्टम की, तो ये भी इसकी एक खासियत है। इसके बाद इट आल्सो प्रोवाइड द ऑब्जेक्ट स्ट्रक्चर पैटर्न, कि जो हमारे ऑब्जेक्ट हैं उनका एक स्ट्रक्चर पैटर्न भी हमें फ्राहम करता है ये स्ट्रक्चर डिज़ाइन पैटर्न। तो इन तीन मतलब रीज़न की वजह से मैंने ये सिलेक्ट किया और नीचे मैंने लिख भी दिया, बिकॉज ऑफ द अबव स्टेटेड रीज़न आई सिलेक्ट दिस डिज़ाइन पैटर्न, इफ इन मतलब वजूहात की वजह से मैंने जो है ये डिज़ाइन पैटर्न सिलेक्ट किया। तो दोस्तों ये थी हमारी असाइनमेंट CS504 सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग 1 की। उम्मीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा कि आपने असाइनमेंट जो है वो कैसे सॉल्व करनी है। और इसी तरह मुफिन भाई के चैनल वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज देखते रहिए और मुफिन भाई की वेबसाइट VUSSS.com वो भी ज़रूर विजिट कीजिए, वहाँ पर फाइनल टर्म के हवाले से मैंने काफ़ी सारा मटेरियल अपलोड कर दिया है। अगर किसी बच्चे का कोई सब्जेक्ट नहीं है तो वो मुझे मतलब मेरे व्हाट्सएप नंबर के ऊपर कॉन्टैक्ट कर सकता है और मेरा नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है। वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज देखते रहिए और मफिन भाई को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।